हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू शाइनिंग वाइब्स। मेरा नाम है महिमा। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि बच्चों की खांसी को, उनके कफ कोल्ड को कैसे ठीक किया जाए। साथ ही साथ नंबर 1, बच्चों की खांसी में, उनके कफ कोल्ड में कौन कौन सी होम रेमेडीज यूजफुल रहती हैं। नंबर 2, किस स्टेज पर हमें डॉक्टर से कंसल्ट करने की तुरंत जरूरत है। और नंबर 3, बच्चों में सर्दी खांसी होने से पहले कौन कौन से सिम्टम्स दिखाई देते हैं। आज इन तीनों के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। आज इस वीडियो में बच्चों के कफ कोल्ड को ठीक करने के लिए मैं जितनी भी होम रेमेडीज बताऊंगी उन्हें आप 1.5 साल से ऊपर के बच्चों पर अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, बच्चों के कफ कोल्ड की होम रेमेडीज पर बात करने से पहले हमें इसकी रूट कॉज पर ध्यान देना होगा। जैसे बच्चे को अगर बदलते मौसम की वजह से कफ कोल्ड हो रहा है तो उस पर्टिकुलर मौसम में बच्चे के ऊपर क्या क्या बातें ध्यान देने की हैं उसके बारे में विचार करेंगे। जैसे अगर मौसम गर्मी से गुलाबी ठंड की तरफ बढ़ रहा है तो उस टाइम पर हम बच्चे को इनर के ऊपर एक मोटा कॉटन क्लोथ जरूर पहनाएंगे या फिर मोटे कॉटन की फुल टी शर्ट पहना सकते हैं जिसमें बच्चे को गर्मी भी ना लगे और वो हल्की ठंड से भी बच सके। या फिर अगर किसी इन्फेक्टेड पर्सन की वजह से बच्चे को कफ कोल्ड हो रहा है तो हमें उस पर भी ध्यान देने की जरूरत है। अगर घर में ही किसी मेंबर को कफ कोल्ड हो रहा है तो हम उस पर्सन से अपने बच्चे को दूर रख सकते हैं। पर अगर मान लीजिए स्कूल से ही बच्चा इन्फेक्टेड होकर आ रहा है या मान लीजिए एक बार कफ कोल्ड ठीक होने के बाद उसे 2-3 दिन में दोबारा से कफ कोल्ड हो रहा है तो इस कंडीशन में हम बच्चे का स्कूल जाना तो बंद कर नहीं सकते। पर हम बच्चे के स्कूल जाकर उनकी क्लास टीचर से ये रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि क्लास में जो भी बच्चा कफ या खांसी से इन्फेक्टेड हो आप उन्हें प्लीज़ दूर बिठाइए। या फिर अगर पॉसिबल हो तो आप अपने बच्चे को पूरे टाइम क्लास में मास्क लगाने के लिए बोलें। साथ ही उन्हें ये भी समझाएं कि आपका अगर कोई फ्रेंड कफ या कोल्ड से इन्फेक्टेड हो तो कुछ दिन के लिए उनसे दूर रहें, क्योंकि ये इन्फेक्शन एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसफ़र होता ही है। और अगर आपका बच्चा कफ और कोल्ड से इन्फेक्टेड है तब भी उन्हें ये समझाएं कि कुछ दिनों के लिए आप खुद अपने फ्रेंड से दूर रहें ताकि आपका फ्रेंड भी इस इन्फेक्शन से बचा रहे। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं कि ऐसे कौन कौन से क्लूज हैं जिनसे हम पता कर सकते हैं कि बच्चे को कफ कोल्ड होने ही वाला है। क्लू नंबर 1, अगर बच्चा बार बार कंटिन्यूसली छींक रहा हो। क्लू नंबर 2, अगर आपको उनकी आवाज़ में थोड़ा सा भी चेंजेस लगे या उनकी आवाज़ आपको थोड़ी भारी लगे। क्लू नंबर 3, अगर आपको बच्चे की आंखें थोड़ी लाल लग रही हैं या थोड़ी भारी लग रही हैं। क्लू नंबर 4, अगर आपको बच्चे का टेम्परेचर थोड़ा सा हाई लग रहा है और बच्चा सुस्त हो रहा है। अगर इन सारे सिम्टम्स में से आपको कोई 2 सिम्टम्स भी दिखाई दें तो आप तुरंत बच्चे को होम रेमेडीज देना शुरू कर दें। तो आइए अब बात करते हैं कि ऐसी कौन कौन सी होम रेमेडीज या देसी नुस्खे हैं जो बच्चे के कफ कोल्ड को दूर करने में मदद करते हैं। नंबर 1, अदरक शहद। इसके लिए हमें चाहिए थोड़ा सा अदरक, 2 से 3 काली मिर्ची और शहद। अब अदरक के टुकड़े को हम सबसे पहले इमाम दस्ते में हल्का सा क्रश कर लेंगे और फिर इसका जो जूस होगा उसे हम एक कॉटन क्लॉथ में लेके स्टेन कर लेंगे। हमें इस रेमेडी के लिए अदरक का रस चाहिए। अब हम कपड़े को अच्छे से गोल घुमा के और अच्छे से फिंगर की मदद से इसका जूस निकाल लेंगे, जितना भी उसमें जूस होगा। अब हम इमाम दस्ते में लेकर 2 से 3 जो काली मिर्ची ली है इन्हें भी हम हल्का सा क्रश कर लेंगे। अब कुटी हुई काली मिर्ची को हम अदरक के जूस में मिला लेंगे।
जितनी क्वांटिटी में अदरक का रस था उतनी ही क्वांटिटी का शहद ले लेंगे और उसे आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नंबर 2, काढ़ा। काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए आधा छोटी चम्मच अजवाइन, 6 से 7 तुलसी के पत्ते, एक छोटा अदरक का टुकड़ा, 1 से 2 लौंग, 4 से 5 काली मिर्ची, एक सिनेमम स्टिक, थोड़ा सा गुड़ और आधी चम्मच हल्दी। अब एक पैन को गैस पर रखेंगे और उसमें 1 गिलास पानी डालेंगे। जब तक इस पानी में उबाल आ रहा है तब तक हम इमामदस्ते में अदरक, लौंग, काली मिर्ची, सिनेमम स्टिक और तुलसी जी की पत्ती, इन्हें थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। अब पानी में उबाल आ गया है तो हम ये क्रश किए हुए सामान को पानी में डाल देंगे और इन्हें अच्छे से उबलने देंगे और साथ ही इसमें गुड़, अजवाइन और आधा चम्मच हल्दी डाल देंगे और हमें इसे तब तक उबालना है जब तक कि ये आधा ना रह जाए, 1 गिलास पानी का आधा गिलास पानी नहीं रह जाए और इसे हमें बिल्कुल कम आंच पर उबालना है। इसकी क्वांटिटी आधी रह गई है तो अब हम कर देंगे गैस को बंद और अब जितनी क्वांटिटी में हमें ये काढ़ा बच्चे को देना है उतनी क्वांटिटी का एक कटोरी में लेके बाकी का संभाल के रख देंगे अगली बार देने के लिए। नेक्स्ट होम रेमेडी है पान का पत्ता। एक पान के पत्ते को लेके उसके ऊपर थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल या सरसों का तेल लगा लेंगे और इसे एक तवे के ऊपर बिल्कुल हल्का सा सेकेंगे। पान का पत्ता हमें जलाना नहीं है, बिल्कुल हल्का सा इसे गरम करना है क्योंकि हल्का सा गरम होने के बाद इसे हम अपने बच्चे के चेस्ट के ऊपर रखेंगे। पान के पत्ते की ये क्वालिटी होती है कि वो काफ़ी गर्म होता है, इसलिए अगर पॉसिबल हो सके तो पान के पत्ते को ओवरनाइट बच्चे के चेस्ट के ऊपर उसे रहने दें। नंबर 4 होम रेमेडी है अजवाइन पोटली। इसके लिए हमें एक तवे को गैस पर हल्का गरम करना है और उसके ऊपर 2 बड़े चम्मच के लगभग अजवाइन को डालना है। अजवाइन को हमें हल्का सा रोस्ट करना है और साथ में ही हम डाल देंगे 2 गार्लिक। अब हमें इसे बिल्कुल कम आंच पे हल्का हल्का सेकना है। इसमें से भीनी भीनी खुशबू आ जानी चाहिए, तब तक ही हमें इसे भूनना है और इसके बाद इसे एक कॉटन के कपड़े के ऊपर हम निकाल लेंगे और पोटली बनाने के लिए हम कॉटन के कपड़े को आमने सामने से लेते हुए इसकी एक पोटली जैसी बनाएंगे। अजवाइन कफ, कोल्ड और खांसी में बहुत ही काम आती है। अब इस पोटली को अपने हाथ पर हल्का सा चेक करके कि ये बहुत ज़्यादा गर्म नहीं हो, हमें इसे बच्चे के चेस्ट के ऊपर रखना है। अच्छा, ये बहुत जल्दी ठंडी हो जाती है पोटली, तो मैं इसके लिए क्या करती हूँ कि गरम प्रेस रखती हूँ और उसके ऊपर बार बार गरम करके चेक करके बच्चे के चेस्ट के ऊपर रखती हूँ। सोते समय इस पोटली को बच्चे के पिलो के पास रख दें ताकि बच्चा इसका अरोमा ले सके। नेक्स्ट होम रेमेडी है स्टीम। एक स्टीमर के अंदर हम 2 चम्मच तकरीबन अजवाइन को डाल देंगे और फिर इसके बाद इसकी स्टीम अपने बच्चे को देंगे। ये सर्दी, खांसी, जुखाम में बहुत ही अच्छा असर देती है। नेक्स्ट होम रेमेडी है लहसुन का तेल। इसके लिए
एक छोटे से पैन में हम थोड़ा सा सरसों का तेल लेंगे और उसके अंदर लहसुन की 2 से 3 कलियां डालेंगे। हमें लहसुन को जलाना नहीं है, हमें सिर्फ उसका असर तेल में डालना है। और इसे और ज़्यादा गर्म बनाने के लिए हम इसमें 2 चुटकी अजवाइन भी डाल देंगे और इसको हल्का सा गर्म होने देंगे। इसका अरोमा आ जाना चाहिए तेल में। और इसके बाद हल्का ठंडा होने के बाद इस तेल को बच्चे के तलवों पे, हाथों की हथेलियों पे, बच्चे के चेस्ट पे, उसकी बैक पे, कानों के नीचे अच्छे से मालिश करेंगे। नेक्स्ट है गुनगुना पानी। बच्चे को इस समय हमेशा गुनगुना। आइए अब हम बात करते हैं कि किन कंडीशंस में आपको तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करने की ज़रूरत है। नंबर 1, अगर आपको बच्चे की नेक के आसपास स्वेलिंग या सूजन दिखाई दे और बच्चे को बोलने में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही हो। नंबर 2, बच्चे को खाने या पीने में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही हो। नंबर 3, अगर बच्चे के कान में कंटिन्यूसली पेन हो रहा हो। नंबर 4, अगर बच्चे को सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही हो तो इन सब कंडीशंस में आपको तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करने की ज़रूरत है। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, एज अ मदर आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितनी ज़्यादा आप काम और शांत बनी रहेंगी उतनी ही ज़्यादा आपकी पॉजिटिव एनर्जी आपके बच्चे तक पहुंचेगी और वो जल्दी ही ठीक हो जाएगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए स्टे ट्यून, टेक केयर, बाय बाय।